गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकालिया में। फ्रेंड्स, आज हम आपको जानकारी देना चाह रहे हैं पंखों के कंडेंसरों की। ठीक है फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम ये वीडियो। फ्रेंड्स, हमारे पास दो कंडेंसर रखे हैं। ये एक 3.25 FD का है, एक 2.5 FD का है। फ्रेंड्स, इनमें थोड़ा अंतर होता है, एक ये तेल वाला है, ये बिना तेल वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, हम आपको बता दें फ्रेंड्स चेक कैसे किए जाते हैं। सीलिंग फैन में से इनको निकाल लिया जाएगा, फिर हम इनको देखेंगे, कुछ भी स्पार्क नहीं हो रहा है। ठीक है, इसमें भी फ्रेंड्स कुछ स्पार्क नहीं हो रहा है। अभी हम इसको पावर में देंगे, ये चार्ज होंगे, फिर स्पार्क होगा, हमें पता चल जाएगा कि सही है या नहीं। फ्रेंड्स, हमने इसको दोनों को पावर में लगा लिया है। अब हम आपको बताते हैं, अगर ये स्पार्क देंगे तो कंडेंसर सही है। ठीक है फ्रेंड्स, ये स्पार्क दिया है इन्होंने, ये कंडेंसर बिल्कुल सही है। अब फ्रेंड दूसरे वाले को चेक करेंगे, ये स्पार्क नहीं दे रहा है, तो फ्रेंड्स ये कंडेंसर ख़राब है। ठीक है, दूसरा फ्रेंड्स एक बात का ध्यान रखेंगे हम। मान लीजिए हमने 3.25 का कंडेंसर निकाला है, 2.25 का कंडेंसर निकाला है, 3.25 का लगा देते हैं हम पंखे में। हम सोचते हैं कि स्पीड बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होता। मोटर फूकने का ज़्यादा खतरा रहता है उसमें। 2.25 का निकाला, 2.25 का लगाए, 3.25 का निकाला, 3.25 का लगाए, 2.5 का निकाला, 2.5 का लगाए। 3 तरह के कंडेंसर आते हैं सीलिंग फैन के लिए फ्रेंड्स, 2.25 FD, 2.5 FD, 2.5 FD और 3.25 FD। ओके फ्रेंड्स, एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे फ्रेंड। मान लीजिए हम सोचते हैं कि तेल वाला कंडेंसर लगाएं, ये ज़्यादा स्पीड देगा। पेपर वाला लगाएंगे तो कम स्पीड देगा। फ्रेंड्स, ऐसा कुछ नहीं है, हम कोई सा भी लगा सकते हैं। बट ये होता है कि तेल वाला फट जाता है तो पंखे पे तेल तेल हो जाता है, मतलब तेल निकलने लगता है। तो फटता नहीं, तेल चूने लगता है इसका, तो पूरे सीलिंग फैन पे तेल तेल हो जाता है। तो ज़्यादा कोशिश फ्रेंड ये कीजिए कि पेपर वाला कंडेंसर लगाएं, ज़्यादा चलता है और ज़्यादा सेफ रहता है। ओके फ्रेंड्स, अगर आप और भी जानकारी फ्रेंड्स अगली वीडियो में हम आपको देंगे। ठीक है, अगर यह वीडियो आपको हमारी पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। धन्यवाद।